तो हेलो गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करें दोस्तों। आज हम लोग महिंद्रा 265 को धोने वाले हैं, इसकी धुलाई करने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहे। जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा वह सब्सक्राइब करे। और अब होती है वीडियो शुरू। Se siente libre, se siente me quema, el ritmo me guía. Ay, ay, late mi pecho, comienza la
siente, oh.